अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज। आपको बर्ड्स लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद करते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ मेरा छोटा भाई अली जट दीना से, जो हाल मुकीम यूएई, उसकी फरमाइश पे आपके साथ स्लेटी कबूतरों का शौक शेयर किया जा रहा है। ये कल मुझे अली भाई ने फ़ोन किया कि शहबाज भाई, जो आपके ओरिजिनल पिपला वाले स्लेटी कबूतर है अनमोल, उनका शौक शेयर कर दे। तो ये अली भाई की फरमाइश पे आप सब दोस्तों के साथ शौक शेयर किया जा रहा है। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। चलते हैं। ये माशाल्लाह ओरिजिनल कबूतर, बहुत ही नया, बहुत ही रिजल्टेड कबूतर। एक सेकंड, फोकस प्लीज। इसी ब्लड लाइन के पट्टे पट्टी क्या परसों 1.5 से 2 कली का बच्चा 7 से 8 घंटे की प्रवास देके बैठा है, परसों बुध वाले दिन। माशाल्लाह ये प्योरिटी में लगाया हुआ था पेड़, उसका बच्चे दिए तो अल्हम्दुलिल्लाह 110% कन्फर्म प्योर। ये 7 से 8 घंटे की 1.5 से 2 कली का बच्चा अपना परफॉर्म करके बैठा। अब इसके साथ जो स्लेटन ओरिजिनल कबूतरी ब्रीड में लगाई हुई है, उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ स्लेटी कबूतर, उसका शौक शेयर किया गया। उसके साथ अब ये स्लेटन ओरिजिनल पिपला वाली कबूतरी ये ब्रीडिंग में लेके आनी है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है, ये भी अल्लाह पाक की उम्मीद से, अल्लाह पाक के घर पूरी उम्मीद है कि ये भी इंशाल्लाह आगे से बहुत ही आउट क्लास परफॉर्मेंस देगी। तो इन्हीं में से प्रमोस कबूतर निकलते हैं, इन्हीं में से बगैर प्रमोस के। तो ये ओरिजिनल ब्रीड का कबूतर है, तो इसका शौक भी आपके साथ शेयर करते हैं। ये माशाल्लाह ओरिजिनल स्लेटी फीमेल पिपला वाली। ये फीमेल अपना क्रीज में पड़ी हुई है और गिरा रही है कुछ। ये सारा, इसमें टेल भी इसी गिराई हुई है, निकल रही है इसकी स्लेटी टेल। माशाल्लाह ये फीमेल का फुल व्यू। अब आपके साथ ये पेड़ इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। ये ओरिजिनल स्लेटी मेल और ये फीमेल, जब इनको ब्रीडिंग में नहीं लगाया हुआ था, मेल को मेल सेक्शन से लेके आए हैं, फीमेल को फीमेल सेक्शन से निकाला। माशाल्लाह बहुत ही नया, बहुत ही रिजल्टेड कबूतर है। इन्हीं की ब्लड लाइन के कबूतर आगे से अल्लाह की मेहरबानी से बाजियों में परफॉर्म कर रहे हैं। माशाल्लाह बहुत ही रिजल्टेड और बहुत ही नया कबूतर है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज, उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।